So in this topic, we have completed the topic rulers and buildings. So now we will discuss the question answers. And the very short question answer, two of the question answer that we have discussed also. Yes, from this side, what is Shikhar? The topmost pointed portion of the temple that is known as Shikhar. Yes, next one, what is Pitra Dura? Yes, colored hard stones placed in depressions of designs carved into marble or sandstone. Okay? Yes, next. Next question is, how is Trebiate principle of architecture that is different from Arquivate? Any one point? Yes, principle of Trebiate that is difference from Arquivate. Yes, beta. Hanji, next. Yes, any one point? Hanji. Hanji. Yes. Only one point, but you will tell. Okay? Yes. So in Trebiate principle, how the buildings were made? In Trebiate principle, how the buildings were made? Okay. So one point, horizontal beam was placed into onto vertical columns. Okay. Next point. Yes, beta. Any other point? Horizontal beam was placed on two vertical columns. ठीक है, ये डिटेल में हमने सारा डिस्कस किया हुआ है. हाँ जी, एनी वन पॉइंट बेटा? So now in Arquivate principles, first point, arches were made. ठीक है, Arquivate principle है, इसमें क्या किया गया है, आर्क बनाई गई है. The arches have been made in Arquivate principle. And now roofs and buildings में तो दोनों ही principle use हो रहे हैं, है ना. This Arquivate principle is used in the construction of roofs, buildings and doors. ठीक है, yes, next बेटा. हाँ जी, yes. हाँ जी, the first bench. आप बताओ बेटा, any one point? Next, एक हो गया, horizontal beam is placed in this Trebiate principle across two vertical columns. इसमें हो गया, arches are made. Another, add करो इसमें कोई और. हाँ जी, विच पॉइंट यू हैव एडेड? ओके, सो बिटवीन 8th एंड 13th सेंचुरी. ठीक है, दिस Trebiate प्रिंसिपल वाज यूज्ड इन कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग्स सच एज टेम्पल्स, मॉस्क्यूज, टॉम्स, ठीक है, और स्टेप ड्वेल्स. Or when this Arquivate principle was used? Yes, next beta. This Arquivate principle developed after which century? Hanji, after? Hanji, whether it is correct? 8th. Yes, beta. Yes, from 12th century, it started developing Arquivate principle. ठीक है, yes.
अब इसमें एक हमने किया हॉरिजॉन्टल बीम वाज क्लोज प्लेस्ड अक्रॉस द टू वर्टिकल कॉलम्स, इट डेवलप्ड फ्रॉम 88 टू 13th सेंचुरी, ठीक है, डिफरेंट बिल्डिंग्स वर कंस्ट्रक्टेड, ये भी आर्च्स वर मेड एंड फ्रॉम 12th सेंचुरी, व्हाट एक्स एनी अदर पॉइंट यू कैन ऐड, यस नेक्स्ट बेटा, यस बेटा, विच पॉइंट यू कैन ऐड टू एनी वन ऑफ, आप अलग अलग इसमें हेडिंग्स भी बना सकते हो, सेंटर में लाइन लगा के लिखना, दैट इज अप टू यू, ठीक है, हाँ जी बेटा नेक्स्ट, हाँ जी लाइंस लाइमस्टोन एंड लाइमस्टोन सीमेंट एंड स्टोन चिप्स वर यूज्ड इन सच प्रिंसिपल, ओके यू कैन ऐड, और इसमें क्या ऐड कर सकते हो, हाँ जी नेक्स्ट बेटा, यस अब इसमें ये तो हमारे ट्रेबियट प्रिंसिपल में हो चुका है, इन आर्क्यूट प्रिंसिपल व्हाट वी कैन ऐड, द वेट ऑफ द सुपर स्ट्रक्चर वाज ऑन व्हाट, ये भी आप इसमें लिख सकते हो, और इसमें ये भी लिख सकते हो कि वेट ऑफ द सुपर स्ट्रक्चर दैट वाज बेस्ड ऑन आर्च, ठीक है, कि जो आर्च बनाई जाती थी उसके ऊपर जो वेट था सारा, दिस keeps on its shift to the weight of the superstructure on the basis of arch, theek hai, clear, ye question clear ho gaya, so now the next question, yes next is the what are the elements of Mughal Chahar Bagh garden, yes next beta, elements of Mughal Chahar Bagh, ab elements ki hum baat kar rahe hain, तो इसमें हमने क्या बताना है कि चहार बाग गार्डन के बारे में, कि वो बाग कैसा है, ठीक है, एलिमेंट्स उसके क्या क्या फीचर्स है, कौन सा बाग, किसे हम चहार बाग कह सकते हैं, ठीक है, यस बेटा, हाँ जी लेट हिम स्पीक बेटा, हाँ जी बोलो, symmetrical, they were placed in symmetrical, sit down, yes next beta, ab ye bahut lambi line hai, isko humne small parts mein divide kiya tha, hai na, maine kaha tha isko alag alag points mein hum kaise likh sakte hai, so only one point, ab ek line mein iske 3-4 points ikatthe add kiye hue hain aapki book mein, so only one point you will tell me, symmetrical divisions are made, symmetrical divisions of gardens are made, one point, ठीक है, only one point, yes next beta, हाँ जी these gardens were made in rectangular walled enclosures, छोटी छोटी lines बनाओ, ठीक है, one point हो गया, फर्स्ट सबसे पहले हम बता सकते हैं देर आर फोर गार्डन, चहारबाग गार्डन मीन्स फोर गार्डन, सेकेंड देवर सिमेट्रिकली डिवाइडेड इनटू फोर गार्डन, नेक्स्ट देवर प्लेस्ड बिटवीन रेक्टेंगुलर वॉल्ड एंड क्लोजर्स, 3-4-3 पॉइंट्स हो गए, ठीक है, एनी अदर एक्स, यस, सो दीज गार्डन देवर डिवाइडेड इनटू फोर डिवीजन, and they were divided किसके through किए जा रहे हैं, they were divided by artificial channels, ठीक है, तो इसमें आपने four elements बताने हैं चहार बाग gardens के, ठीक है, पहले बता देना four gardens है ना, four gardens के बाद क्या है, symmetrical divided है, वो four gardens symmetrical divided है, और सिमेट्रिकल डिवाइडेड के साथ साथ क्या है, वो रेक्टेंगुलर वॉल्ड एनक्लोजर्स हैं, ठीक है, और नेक्स्ट पॉइंट में हमने बताया दे आर डिवाइडेड बाय आर्टिफिशियल चैनल्स, चैनल्स मींस वाटर फ्लो कर रहा है इन बिटवीन, ठीक है, बाय आर्टिफिशियल चैनल्स,
अब इस तरह आपने एक लाइन को फोर पॉइंट्स में डिवाइड कर लिया, क्लियर? हाँ जी बेटा, हाँ जी, यस। पहले हमने उन्होंने हमसे क्या पूछे, एलिमेंट्स। तो ये क्या है, एलिमेंट्स है, ठीक है, ये क्या है, एलिमेंट्स। आपको समझ नहीं आया, अगेन यू आर डिस्कसिंग विद ईच अदर, डोंट डिस्कस विद ईच अदर, लिसन केयरफुली। सो दीज आर द फोर एलिमेंट्स हो गए। अब इन एलिमेंट्स के साथ आप एड ऑन कर सकते हो कि आइडिया, बाबर शोड हिज इंटरेस्ट इन कंस्ट्रक्टिंग सच गार्डन, देन अकबर फर्स्ट मेड दिस गार्डन, सच टाइप ऑफ गार्डन, ठीक है, तो ये बाद में है। लेकिन अगर आपसे सिर्फ एलिमेंट्स पूछेंगे, देन यू विल टेल ओनली दिस, क्लियर? हो सकता है कि आपको इस क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन में आ जाता है, देन यू कैन एड ऑन पॉइंट्स। अगर 3 मार्क्स में आता है तो ये पॉइंट्स कंपल्सरी हैं, बाकी पॉइंट्स आप लिखो ना लिखो, अगर ये नहीं लिखे हैं तो मार्क्स आपके कट सकते हैं, ठीक है। ये नहीं कि आपने वो बाकी सारे पॉइंट्स लिख दिए, ये लिखे नहीं है, ठीक है, तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। ये चीज ध्यान रखनी है आपने, जो क्वेश्चन पूछा गया है हमारा आंसर वैसा ही होना चाहिए, क्लियर? यस, नाउ द नेक्स्ट, ये क्वेश्चन क्लियर हो गया, व्हाट आर द फोर एलिमेंट्स। यस, नेक्स्ट बेटा, हाँ जी, क्या लिख सकते हैं? चहारबा गार्डन का एक और वर्जन भी था बाद में, देन इट वाज आल्सो कंस्ट्रक्टेड ऑन द एज ऑफ रिवर, है ना, लास्ट में रिवर फ्रंट गार्डन जो बनाए गए थे, तो वो एड ऑन कर सकते हो, वो मैंने बोला। लेकिन एलिमेंट्स पहले ये लिखने हैं, किसने पहले कंस्ट्रक्ट करवाया, किसका आइडिया था, कहाँ से इंस्पिरेशन ली, वो सारे बाद के पॉइंट्स है, लेकिन फर्स्ट ये एलिमेंट्स है, ठीक है। हाँ जी, हाँ जी, ये हमने बात की थी इसमें, और रेक्टेंगुलर वॉल्ड एनक्लोजर, ठीक है, जो हमने वर्ड किया ना, रेक्टेंगुलर वॉल्ड एनक्लोजर, ठीक है, तो मैंने पूरे पूरे वर्ड नहीं लिखे। क्यों, आप पूरा लिखोगे? नहीं पूरा लिखोगे, ये तो मैंने बोल तो रही हूँ ना साथ साथ में, क्लियर? यस, यहां तक क्लियर है बेटा? यस, हाँ जी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ डिड अ टेम्पल कम्युनिकेट द इम्पोर्टेंस ऑफ ए किंग। टेम्पल्स के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं, सो टेम्पल्स कैसे कम्युनिकेट कर रहा है इम्पोर्टेंस को। हाँ जी, फर्स्ट पॉइंट, बाय टेम्पल शोज द पावर एंड वेल्थ ऑफ द किंग, ठीक है, ओके, यस, नेक्स्ट। हाँ जी, यस बेटा, सो फर्स्ट पॉइंट, दे वर द प्लेसेस ऑफ वर्शिप, ओके, सो हाउ विल यू रिलेट दिस पॉइंट टू इम्पोर्टेंस ऑफ किंग। हम अभी इसमें क्या बात कर रहे हैं कि टेम्पल्स हमें क्या बता रहे हैं, इम्पोर्टेंस ऑफ किंग। टेम्पल क्या बता रहे हैं, किंग की इम्पोर्टेंस के बारे में, कैसे बता रहे हैं किंग की। हाँ जी, जो पॉइंट अभी बोला है, क्या बोला था अभी पॉइंट इसने, जो आपसे पहले इसने बोला था, वो क्या पॉइंट बोला था? हाँ, यू हैव नॉट लिसन्ड केयरफुली, है ना? यस, जो स्टूडेंट जिन्होंने पहले रिस्पांस नहीं किया, मैं सिर्फ उनसे पूछ रही हूँ। हाँ जी, डिवोशन, डिवोशन ऑफ पेट्रोन, ये टेम्पल्स क्या बता रहे हैं, किंग की डिवोशन, डिवोशन ऑफ पेट्रोन। पेट्रोन कौन है, किंग है, ठीक है, तो इसकी डिवोशन बता रहे हैं। और सेकंड क्या बता रहे हैं, यस, हाँ जी बेटा, फर्स्ट हो गया डिवोशन ऑफ पेट्रोन, देन सेकंड पावर एंड वेल्थ, एज इट इट इंक्लूड अ लार्ज वेल्थ,
ठीक है, अ ह्यूज वेल्थ टू कंस्ट्रक्ट अ टेंपल, सो दैट टेंपल दैट डेमोंस्ट्रेट द वेल्थ दैट हैज बीन एक्सपेंडेड बाय द किंग. सो दैट टेंपल इज द डेमोंस्ट्रेशन ऑफ पावर एंड वेल्थ ऑफ द किंग. ठीक है, ये पॉइंट हो गया एक पावर एंड वेल्थ का. सेकेंड क्या हो गया, डिवोशन का. ठीक है, फिर इन दोनों पॉइंट्स को आप क्या कर सकते हो, एक्सप्लेन, और साथ में आप क्या ऐड कर सकते हो इसमें, एग्जाम्पल. एग्जाम्पल किए थे हमने एंड द किंग ऑल्सो, यस, और क्या एग्जाम्पल ऐड कर सकते हो इसमें. हाँ जी, हाँ जी बेटा, नेक्स्ट. क्या पॉइंट ऐड किया आपने, टेम्पल्स आर ऑल्सो एम्फेसाइजेस मॉरल राइट्स ऑफ, बाय कंस्ट्रक्टिंग टेम्पल्स किंग ऑल्सो एम्फेसाइजेस मॉरल राइट. इट इज माई मॉरल ड्यूटी टू रूल, इट गॉड हैज सेंड मी टू रूल ओवर यू, सो इट इज माई मॉरल राइट टू रूल. ये भी आप इसमें ऐड करके एक्सप्लेन कर सकते हो. फर्स्ट हो गया उसकी डिवोशन, ठीक है, डिवोशन ऑफ द किंग, पहला उसकी डिवोशन होगी, देन उसकी पावर एंड वेल्थ, सेकंड क्या हो गई उसकी, पावर एंड वेल्थ, एंड देन थर्ड क्या हो गई उसकी, हिज मॉरल ड्यूटी. अब जैसे ये मैं सिंपल एक एक वर्ड लिख लेती हूँ, यहाँ पे क्या मीनिंग है इसका, पावर एंड वेल्थ, यहाँ पे क्या मीनिंग था, रेक्टेंगुलर वॉल एनक्लोजर. ठीक है, तो आपने ये पेपर में ऐसे नहीं लिख देना, मैंने ये शॉर्ट वर्ड, क्योंकि हम सारा कुछ डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए मैंने लिखे हैं ये स्मॉल वर्ड्स. ठीक है, बट यू हैव टू राइट कंप्लीट. सो यहाँ पे डिवोशन हो गई, पावर एंड वेल्थ, एंड देन थर्ड दे एम्फेसाइज द मॉरल ड्यूटी ऑफ किंग. ठीक है, कि किंग, अब इसमें कि किंग ऑल्सो टेम्पल नेम ऑल्सो रिजेंबल द किंग, नेम ऑफ द किंग, सो बाय कंस्ट्रक्टिंग टेम्पल ही ऑल्सो बिलीव दिस आइडिया, इट इज माई मॉरल ड्यूटी टू रूल, और गॉड हैज सेंड मी टू रूल ओवर यू. ठीक है, क्लियर, ये तीन पॉइंट्स इसमें ऐड हो गया. और इसके साथ क्या ऐड कर सकते हो आप, क्या, यस, एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल, किंग्स नेम वाज सिमिलर टू नेम ऑफ टेम्पल एंड नेम ऑफ गॉड, फिर उसमें नाम बता सकते हो. ठीक है, आपके 4-5 पॉइंट्स बन गए इसमें. ओके, सो नेक्स्ट नाउ, हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट रीड द क्वेश्चन बेटा. Okay, so an inscription in Shah Jahan's Diwan-e-Khas. Diwan-e-Khas, Diwan-e-Aam के बारे में हमने पढ़ा है. What are these two buildings? ये two buildings कौन सी हैं? Diwan-e-Khas and Diwan-e-Aam. हाँ जी. पहले Diwan-e-Khas और Diwan-e-Aam के बारे में बताओ. फिर हम इस question पे आएंगे. हाँ जी बेटा. दीवाने खास और दीवाने आम क्या थे, दोनों ऑडियंस हॉल से, उनमें डिफरेंस क्या था, दीवाने खास वाज फॉर नोबिलिटी और स्पेशल पर्संस हु कैन मीट द किंग, एंड दीवाने आम वाज फॉर जनरल पब्लिक, वेयर जनरल पब्लिक कैन मीट द किंग. तो ये दीवाने आम दीवाने खास दोनों ही क्या थे, सेरेमोनियल हॉल से, ऑडियंस हॉल से. ठीक है, अब हम इस क्वेश्चन में किसकी बात कर रहे हैं, सिर्फ दीवाने खास की, और वहां दीवाने खास में एक हमें इंस्क्रिप्शन लिखी हुई मिलती है. वो इंस्क्रिप्शन क्या है, इफ देयर इज पैराडाइज ऑन द अर्थ दैट इज हेयर, इट इज हेयर, इट इज हेयर. पैराडाइज मीन्स, हाँ जी बेटा, पैराडाइज मीन्स जन्नत, ठीक है, जिसको हम स्वर्ग बोलते हैं. ठीक है, तो अगर उसका मतलब क्या है कि अगर धरती पे कहीं भी स्वर्ग है तो वो सिर्फ यहीं पे है. अब ये क्वेश्चन हमारा क्या है,
कि हाउ दिस इमेज इज क्रिएटेड. ये क्या है, वो बिल्डिंग से हमें मैसेज दिया जा रहा है. एक तो बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कैसे करवाएगी वो सारा हमने देखा. उस बिल्डिंग में हमें मैसेज क्या दिया गया वो हमने देखा. ठीक है, मैसेज हमें क्या दिया गया है. अब ये इमेज क्रिएट की गई है, ठीक है, वहां पे कहीं लिखा नहीं गया कि अब ये इमेज कैसे बनाई गई है. हाँ जी, ये वर्डिंग्स वहां पे क्यों लिखी गई है. हाँ जी, पॉइंट. हाँ जी, बाय कंस्ट्रक्टिंग. ओके, नेक्स्ट सेम पॉइंट जो उसने बोला अभी. बाय प्रोवाइडिंग ऑल द बेसिक फैसिलिटीज टू पीपल. ठीक है, ओके. हाँ जी, नेक्स्ट. By giving, by Patra Dura's designs, which design the नाम, ये तो डिजाइन का नाम हो गया ना Patra Dura. Designs, डिजाइन से तो ये मैसेज नहीं मिलेगा ना, मैसेज किससे मिलेगा. हाँ जी, नेक्स्ट. यस, शोइंग ग्रीक गॉड Orpheus paintings. ओके, what does this created, how the image is created. हाँ जी, इसमें कि ये इमेज कैसे क्रिएट की गई है. फर्स्ट हमें वहां पे क्या दिखाया गया है कि Orpheus गॉड प्लेइंग ल्यूट ऑन द बैक वॉल ऑफ द थ्रोन ऑफ किंग, है ना, जो यहाँ पे किंग का थ्रोन है उसकी बैक साइड वॉल पे Orpheus की पेंटिंग्स बनी हुई है Patra Dura डिजाइन में. वो डिजाइन का नाम है Patra Dura, ठीक है. पेंटिंग किसकी बनी हुई है, Orpheus गॉड की. तो वो Orpheus गॉड की पेंटिंग हमें क्या शो कर रही है. इट इज बिलीव कि व्हेन Orpheus गॉड प्लेड फ्लूट देन ऑल द पर्संस दे इवन द डेंजरस एनिमल्स कैन बिकम काम. तो इससे हमें मैसेज क्या मिल रहा था कि ऑल द पीपल आर लिविंग इन हार्मनी एंड पीस. और जहां पर कोई आपस में लड़ नहीं रहा, कोई आपस में फाइट नहीं कर रहा, सभी लोग प्यार से रह रहे हैं, तो वहां पे क्या है, देयर इज पैराडाइज, वहां पे स्वर्ग है. तो दिस मैसेज इज गिवन थ्रू दिस इमेज. तो इस इमेज से ये मैसेज दिया जा रहा है, ठीक है. अब इसमें क्या क्या पॉइंट्स आप ऐड कर सकते हो. एक तो इसमें आप ये पॉइंट ऐड कर सकते हो कि दीवाने खास दैट वाज कंस्ट्रक्टेड इन ए ग्रैंड हार्मोनियस थीसिस सिंथेसिस. उसमें जो भी आर्किटेक्चुरल डिजाइन बनाए गए हैं वो किसे बनाए गए हैं, बहुत उसमें हार्मोनियस सिंथेसिस है. जो भी आर्किटेक्चुरल फॉर्म फ्यूज की गई है, चाहे इंडियन क्राफ्ट इसमें या फिर मुगल आर्किटेक्चर, उसमें दोनों का फ्यूजन किया गया है. तो दे हैव बीन फ्यूज टूगेदर इन अ वेरी ग्रैंड हार्मोनियस वे. ये ऐड कर सकते हो, दे आर केयरफुली प्लान्ड. उसके बाद आप ऐड कर सकते हो विद द इमेज ऑफ Orpheus गॉड प्लेइंग फ्लूट देन द पीपल्स बिलीव व्हाट पीपल बिलीव. ठीक है, सो इट इज बिलीव. सो दैट इज वाई थ्रू दिस इमेज ऑफ ग्रीक गॉड दिस इमेज इज क्रिएटेड दैट इफ पैराडाइज इज हियर ऑन द अर्थ दैट इज हियर इन दीवाने खास ओनली. क्लियर द आंसर. Yes, any student who will repeat the answer? Yes, beta. Anji. Okay, repeat the answer. Ma'am, Diwani Khas was fused together in the grand harmonious synthesis. It consists of huge amount of construction activity. The Diwane Khas was carefully planned, and it was a series of Patra Dura which emphasized that the Greek god Orpheus playing the lute. It believed in Orpheus music could claim Orpheus beast until. लास्ट में सो
constructing this image of Orpheus god, it is also believed that in the Mughal rule, all the people, they are living in harmony. So there is paradise on the earth in the Mughal rule. ठीक है, क्लियर ही आंसर कैसे करना सभी ने? ओके, सो नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन. यस, नेक्स्ट है, हाउ डिड द मुगल, अब ये क्वेश्चन दैट वी विल, रेस्ट ऑफ द क्वेश्चन दैट वी विल डिस्कस टुमारो. एनी डाउट टिल नाउ? हां जी बेटा, यस, ऑडियंस हॉल दोनों सेम है और दोनों साथ साथ में ही है. ठीक है, दीवाने आम जहां पर लोग आम लोगों से मिलता था, राजा आम लोगों से मिलता था, और दीवाने खास जहां पे वो स्पेशल लोगों से मिलता था. ठीक है, ओके बेटा.